बात करते हैं विश्व के प्रमुख मैदान। विश्व के प्रमुख मैदान में हम देखेंगे आज सबसे फर्स्ट में है प्रहरी घास का मैदान। ये कहाँ पर मिलता है? उत्तरी अमेरिका में। उत्तरी अमेरिका में डाउन्स कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। डाउन्स को कैसे याद रखें? डाउन्स डाउन्स जब डाउन्स याद रखना ना बाउंस, और बाउंस में आप जानते हो क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी बहुत ही शानदार प्रदर्शन करते हैं और अपनी बॉल को बिल्कुल बाउंस फेंकते रहते हैं ताकि कि कोई खिलाड़ी उसका सामना न कर पाए। ठीक है, तो इसके बाउंस को डाउन्स याद रखना। सवाना घास का मैदान कहाँ पर मिलता है? तो सवाना घास का मैदान है उत्तरी अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका। ठीक है, उत्तरी अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका में। पंपास घास का मैदान, पंपास घास का मैदान कहाँ पर, कौन से देश में है? दक्षिणी अमेरिका में। स्टेपी घास का मैदान एशिया और मध्य यूरोप में। बेल्ट घास के मैदान कहाँ पर मिलेंगे? दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, तो ये याद रखना है आपको। वापस से रिपीट कर देते हैं। प्रहरी घास का मैदान है उत्तरी अमेरिका, डाउन्स हैं ऑस्ट्रेलिया, सवाना है उत्तरी अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका। पंपास घास का मैदान है दक्षिण अफ्रीका और स्टेपी घास का मैदान है एशिया एवं मध्य यूरोप से। और बेल्ट घास के मैदान कहाँ पर मिलते हैं? ये दक्षिणी अफ्रीका से। अब बात करते हैं विश्व के सबसे लंबा, सबसे ऊंचा, सबसे गहरा, सबसे ऊंचा, सबसे छोटा, सबसे बड़ा और प्रथम क्या आता है। ठीक है, तो सबसे गहरा, सबसे गहरी झील के बारे में पूछा गया है। सबसे फर्स्ट में क्या है? सबसे गहरी झील। तो सबसे गहरी झील क्या है? बेकाल झील। अब कैसे याद रखें बेकाल झील? तो बेकाल से याद रखते हैं बेकाल, बेकुंड, और बेकुंड मान के चलिए बहुत ही गहरा है। ठीक है, कुआं कैसा है? बहुत ही गहरा है। ठीक है, तो बेकाल झील गहरा है। गहरी कैसी? बेकाल झील कहाँ पर है? रूस में है। सबसे गहरी झील बेकाल झील रूस में। सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है टीटीकाका। टीटीकाका झील सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। कौन सी झील है? टीटीकाका सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। ये कहाँ पर है? बोलीविया में है। ठीक है, सबसे ऊंचा पठार, सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तिब्बत का पठार। सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तिब्बत का पठार। सबसे ऊंचा पठार है तिब्बत का पठार। और सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? रोक्तवी बांध रूस का। ठीक है, रोक्तविक बांध कौन सा है? रूस का। सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी है नील नदी। सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। अब सर्वाधिक अफवाह की दृष्टि से सबसे लंबी नदी कौन सी है? अफवाह दृष्टि से अमेजन नदी। सबसे सर्वाधिक अफवाह क्षेत्र वाली नदी कौन सी है? अमेजन नदी। ठीक है, सर्वाधिक सबसे बड़ी परियोजना, सिंचाई परियोजना कौन सी है? बालगा बाल्टिक नहर परियोजना। ठीक है, बालगा बाल्टिक नहर परियोजना। सबसे बड़ी खारे पानी की झील कैस्पियन सागर झील। सबसे बड़ी खारे पानी की झील है कैस्पियन सागर झील। स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील अमेरिका में। सुपीरियर झील कहाँ पर है? अमेरिका में। सबसे बड़ी शुद्ध जल की सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील। शुद्ध जल की सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील। अब बात करते हैं सबसे बड़ी नहर। सबसे बड़ी नहर कौन सी है? तो सबसे बड़ी नहर है बाल्टी व्हाइट सागर नहर रूस में। सबसे बड़ा डेल्टा है सुंदरवन डेल्टा पश्चिम बंगाल। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है सुंदरवन डेल्टा पश्चिम बंगाल। सबसे सूर्य के सबसे नजदीकी ग्रह, सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? बुध ग्रह। सबसे चमकीला ग्रह है शुक्र ग्रह। शुक्र है सबसे चमकीला है। ठीक है, शुक्र सबसे चमकीला ग्रह है। सबसे बड़ा तारा है साइरस तारा। सबसे बड़ा तारा कौन सा है? साइरस तारा। सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप। सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। सबसे
लंबा प्रायद्वीप है भारत का? सबसे लंबा प्रायद्वीप कौन सा है भारत का? सबसे ऊंचा प्रायद्वीप है अरब का प्रायद्वीप है। सबसे ऊंचा प्रायद्वीप अरब का प्रायद्वीप है। सबसे ऊंचा प्रायद्वीप अरब का प्रायद्वीप है। सबसे बड़ा द्वीप समूह है। सबसे बड़ा द्वीप समूह है। सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड। और सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? मलाया द्वीप समूह। सबसे बड़ा द्वीप समूह पूछा जाए तो मलाया द्वीप समूह, और सबसे बड़ा द्वीप पूछा जाए ग्रीनलैंड। सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा मरुस्थल। सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल। सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट। सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है हिमालय पर्वत श्रृंखला। सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला हिमालय पर्वत श्रृंखला। सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है एडिज पर्वत श्रृंखला, दक्षिण अमेरिका। सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है इक्वेडोर, कोटोपैक्सी। कोटोपैक्सी। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।